जानवर भी अपने बच्चों को लेकर अपने ठिकानों की तरफ लौटने लगते हैं।
پرندے بھی اپنے گھونسلوں کی طرف لپکنے لگتے ہیں اور انسان جنات سب اپنے اپنے اہل و عیال کی طرف گھر والوں کی طرف لوٹتے ہیں. اس میں ان تمام چیزوں کی قسم کھائی گئی ہے رات کی بھی اور رات جن جن چیزوں کو جمع کر لیتی ہے سب کی قسم کھا کر اللہ فرما رہے ہیں. پھر والقمر اور قسم کھاتا ہوں چاند کی جب وہ پورا ہو جائے. چاند جب نکلتا ہے پہلی تاریخ کو تو بالکل باریک سا نشان ہوتا ہے قوس کی طرح جسے باریک سمبل کہتے ہیں. بالکل باریک ہوتا ہے نشان کی طرح تیر کی طرح. جب دھیرے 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 ایام بیس آتے ہیں یعنی چاند کی 13, 14, 15 تاریخ تو ان تاریخوں میں چاند اچھی طرح بدلے کامل بن جاتا ہے. مکمل چاند اپنی شکل میں آتا ہے اسی کو چودھویں کا چاند کہتے ہیں بدلے کامل. اللہ اس چاند کی قسم کھا رہے ہیں جو مکمل ہو جائے پورا ہو جائے یعنی چودھویں کا چاند ہو جائے. تین یا چار چیزوں کی قسم کھا کر اللہ تبارک و تعالیٰ پھر فرما رہے ہیں لَتَرْكَبُنَّ طَبَقًا عَن طَبَق کہ تم لوگوں کو ضرور ایک حالت کے بعد دوسری حالت پر پہنچنا ہے. ہم سب جانتے ہیں کہ ہماری ایک حالت نہیں. ہمارا وجود دنیا میں پہلے نہیں تھا پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ناپاک نطفے کے ذریعے سے باپ کے صلب سے ماں کے رحم میں ہمیں پہنچایا اور وہاں پر ہماری مختلف مرحلوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تخلیق کی. مختلف مرحلوں میں قرآن کریم نے اس کو بیان کیا یا ایھا الناس ان کنتم فی ریب من البعث فإنا خلقناکم من تراب بے شک ہم نے تم کو مٹی سے پیدا کیا ثم من نطفہ پھر مٹی سے بنی ہوئی چیزوں سے نطفے میں بنا تبدیل کیا ثم من علقہ پھر اس کو ایک علقہ میں لوتھڑا خون کا لوتھڑا بنایا ثم من مضغہ پھر خون کے لوتھڑے سے ایک آگے کی چیز سخت گوشت جیسی بنائی ثم من مضغۃ مخلقہ وغیر مخلقہ پھر گوشت بننے کے بعد میں ہڈیاں بنی ہڈیاں بننے کے بعد میں اس پر پھر گوشت چڑھا اور پھر پورے جسم کی نشو و نما بنی. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب انسان کا پورا جسم بنایا اب اس میں روح ڈالی جان ڈالی پھر اس انسان کے دل میں جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے جسے ہارٹ بیٹ کہتے ہیں دل کی دھڑکنیں پیدا کی اس کا مطلب یہ ہے کہ بچے کے اندر ماں کے پیٹ میں جان پیدا ہو گئی. تو اب اس جان والے بچے کو ماں کے پیٹ میں غذا کی ضرورت ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں پر ماں کے پیٹ میں غذا کیسے بنایا ناپاک خون جس سے ہم نفرت کرتے ہیں وہ اس کی غذا بنی. پھر دھیرے دھیرے جب 9 مہینے کامل اور مکمل ہوتے ہیں تو پھر 9 مہینوں کے بعد بچے کو اللہ تعالیٰ راستہ آسان فرماتے ہیں پھر وضع حمل ہوتا ہے وہ دنیا میں آتا ہے تو ناپاک خون اس کی غذا ہوتی ہے جب دنیا میں وجود ہوتا ہے اور پیدا ہوتا ہے بچہ تو اب اس کو صاف ستھرا سفید دودھ مہیا کرایا جاتا ہے اس کی غذا بنائی جاتی ہے. پھر دھیرے دھیرے جب 2 سال کی عمر کو پہنچتا ہے بچہ تو 2 سال کی عمر کے بعد میں مزیدار لذیذ
और मुसल्लम निजाएं चटपटी निजाएं खाता है। तो एक जमाना वो होता है कि बच्चा लड़कपन में होता है, फिर उसके बाद में जवानी की दहलीज तक पहुंचता है, जवानी से फिर शादी की उम्र को पहुंचता है, शादी से फिर उसकी औलाद होती है, फिर वो अपने बीवी बच्चों के साथ जिंदगी गुजारने को अपना मशगला बना लेता है, फिर उसके बाद धीरे धीरे बुढ़ापा उस पर जारी होता है, उसके जिस्म के बाल पकने लगते हैं, फिर उसके बाद में धीरे धीरे उसके अंदर कमजोरी पैदा होती है, हड्डियों में जिस्म के आज़ा में कमजोरी हो जाती है, बीमारियां आने लगती हैं, फिर वो कब्र तक पहुंच जाता है। फिर कब्र के बाद उसे दोबारा मरने के बाद फिर दोबारा जिंदा होना है, आलमे बरज़ख है और इसी तरह आलमे आखिरत है, मरने के बाद दोबारा जिंदा किया जाएगा और फिर उससे हिसाबो किताब लिया जाएगा, फिर वहां आखिरत में कितने मरहले कितने अहवाल और कितने मरातिब से उसको सामना करना पड़ेगा। अगर नेक आदमी है अपने अमाल में अल्लाह की बारगाह में मकबूल बनता है तो फिर वो दर्जे बदर्जे जन्नत के आला मनासिब हासिल करेगा, और अगर बुरा आदमी है तो उसको क़यामत के मंजर में पसीने से शराबोर होकर और फिर हिसाब किताब के मरहले से गुजर कर और फिर जहन्नम में जाना पड़ेगा, वहाँ पर मुख्तलिफ किस्म की सजाएं और तकलीफें उसको वहाँ की खतरनाक निजाएं खिलाई जाएगी, ये सब कितने मरहले हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला यहाँ पर चार चीज़ों की कसम खाकर फरमा रहे हैं कि तुम ये ना समझो कि हम एक ही हालत पर बाकी रह जाएंगे, बदलते रहते हैं, कोई भी इंसान एक हालत में बाकी नहीं रहता। हजरत इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, लतरकबुन तबकन अन तबक से मुराद कि तुम एक हालत के बाद दूसरी हालत पर पहुंचोगे, इससे मुराद ये है कि नरमी से सख्ती या सख्ती से नरमी की तरफ और अमीरी से गरीबी, गरीबी से अमीरी की तरफ। आदमी शुरू में कभी फकीर होता है, गरीब होता है, फिर कोई बिजनेस करता है, कारोबार करता है, उसमें उसको फायदा होता है तो फकीर से अमीर बन जाता है। शुरू में माल नहीं है, पैसा नहीं है तो सबके सामने आजीजी के साथ रहता है, सबके साथ अच्छी तरह से मिलता जुलता है, प्यार मोहब्बत से बात करता है। जब मालदारी आ जाती है तो अपनी पुरानी हालत को भूल जाता है, घमंड करने लगता है, इकराने लगता है, किसी से प्यार मोहब्बत से बात नहीं करता, आंखें चढ़ा कर बात करता है और चेहरे को घमंड के साथ में बना कर बात करता है। ये मुराद है इन हालात से, लतर कबुल न कि तुम लोगों को जरूर एक हालत के बाद दूसरी हालत पर पहुंचना है। खैर जो भी हालतें हो, अल्लाह हमको अच्छी हालत की तरफ ले जाए, वही हालत पर जाने से हम सबकी हिफाजत फरमाए। इसका मतलब यही है कि स्टेप बाई स्टेप हमको एक मंजिल की तरफ पहुंचाया जा रहा है और ये सिस्टम ऑटोमेटिकली अल्लाह की तरफ से तय है। लिहाजा जिस आदमी को जितनी रोजी मिल जाए और जितना मुकद्दर का है वो मिल जाए, उस पर वो खुश रहे, राजी बनेगा रहे, अपने हालात के बारे में दोस्तों से, बीवी बच्चों से, पड़ोस से, रिश्तेदारों से गिले शिकवे ना करें। बहुत सारे लोग हैं अपनी जहालत की वजह से, नावाकिफियत की वजह से अल्लाह से शिकवे करते हैं, अल्लाह से गिले करते हैं कि अल्लाह ने हमको बड़ी तकलीफ में रख दिया, अल्लाह ने हमको बड़ी मुश्किल में डाल दिया। हर किस ऐसे नहीं बोलना है, अल्लाह को मालूम है कि किस हालत में बंदा अपने ईमान पर बाकी रहेगा, किस हालत
छोड़ दी, रोजा भी छोड़ दिया, कुरान की तिलावत भी छोड़ दिया, जिक्र अज़कार भी छोड़ दिया, और इतना दीन से दूर हुए कि काफिर होकर मौत आई, कुफ्र होकर मर। इसलिए हमें अपनी जिस हालत में भी अल्लाह ने रखा है, अपनी उस हालत पर अल्लाह से राजी और खुश रहना चाहिए और अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। अल्लाह आपने जिस हालत में भी हमको रखा है, हम उससे राजी और खुश हैं। इसलिए कि हमको दुनिया में मजे करने के लिए, अय्याशी की जिंदगी गुजारने के लिए नहीं भेजा गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुन फी दुनिया का दुनिया में ऐसे रहो जैसे कोई अजनबी रहता है। कहीं दूर से किसी दूसरे शहर से आदमी हमारे शहर को आया है तो कुछ दिन के लिए मेहमान बनता है और उसी हिसाब से वो दिन काटता है, फिर उसके बाद वो वापस चला जाता है। ऐसे ही दुनिया की जिंदगी हमारे लिए आरजी है, टेम्पररी है। यहाँ हमको परमानेंटली नहीं रहना है, मुस्तकिल नहीं रहना है। यहाँ से जाने के बाद लाखों करोड़ों अरबों खरबों की साल की जिंदगी हमको दी जाएगी, वहाँ हमको हमेशा हमेशा के लिए रहना है। इसलिए दुनिया की जिंदगी से ज्यादा हमको अपनी आखिरत की जिंदगी के फिक्र में लगना है और अल्लाह की फरमाबरदारी में अपने औकात गुजारना है। अल्लाह फरमाते हैं, जब तुमको ये बात मालूम हो गई कि एक हालत से दूसरी हालत में तुमको जाना ही है और तुम्हारी हालत हमेशा एक जैसी नहीं रहेगी, तो फिर तुमको क्या हो जाता है कि तुम ईमान नहीं लाते अल्लाह पर। अल्लाह के पैगाम जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से तुम तक भेजे गए, अल्लाह के अहकाम जो तुम पर लागू होते हैं, तुम उन पर क्यों अमल नहीं करते। फमा लहुम ला युमिनून, इन सब का तकाजा ये था कि अल्लाह का खौफ दिल में पैदा होता, ईमान में पुख्तगी आती, अपनी दुनिया से ज्यादा अपनी आखिरत की फिक्र में लगे रहते। लेकिन फिर भी गफलत में पड़े हुए हो, सुस्ती और लापरवाही कर रहे हो। फमा लहुम ला युमिनून, इन लोगों को क्या हुआ कि ये ईमान नहीं लाते। फिर ये आयत सजदे की है जो मैंने पिछले पिछले हफ्ते पढ़ी थी कि जब कुरान उनके पास पढ़ा जाता है तो उनके दिलों के अंदर जो कीना है, जो निनाद है, उसकी हालत ये है कि जब उनके रूबरू कुरान पढ़ा जाता है तो ये सजदा नहीं करते। ये आयत सजदे वाली आयत है। पूरे कुरान करीम में 14 सजदे हैं। जब भी वो आयतें पढ़ी जाए या सुनी जाए तो उन आयतों के पढ़ने पर या सुनने पर सजदे तिलावत करना वाजिब है। और ये आयत जो यहाँ पर नाजिल हुई है उसके बारे में उलमा या मुफस्सिरीन ने फरमाया है कि एक दूसरी सूरत में सजदे की आयत है कि सजदा करो अल्लाह के करीब हो जाओ। जब वो आयत नाजिल हुई तो जितने मुसलमान थे, जितने सहाबा थे, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा सजदे में गिर गए, उन्होंने सजदा किया। लेकिन काफिरों के अंदर तो हठधर्मी थी, उनके अंदर तो निनाद था, कुफ्र और कीना था, उन लोगों ने सजदा नहीं किया। तो ये आयत नाजिल हुई कि जब उनके सामने कुरान पढ़ा जाता है तो कुफ्र की बुनियाद पर, निनाद की बुनियाद पर वो कुरान की आयतों को सुनकर वो सजदा नहीं करते। इमाम बुखारी ने, इमाम मुस्लिम ने और इमाम नसई रहमतुल्लाह अलैह ने इस आयत के बारे में एक रिवायत नकल की है जो हजरत अबू राफे रज़ियल्लाहु अन्हु से मनकूल है। वो फरमाते हैं कि एक मर्तबा हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ उन्होंने इशा की नमाज पढ़ी। इशा की नमाज में हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने सूरह इंशिकाक पढ़ी और जब इस आयत पर पहुंचे तो उन्होंने सजदा फरमाया और फिर नमाज के बाद फरमाया कि मैंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
आयत आयत से सजदा है, इस आयत को सुनने के बाद या पढ़ने के बाद सजदा करना वाजिब और जरूरी है। बहुत सारे हजरात कुरान की आयतें पढ़ते हैं या सुनते हैं, जब सजदे की आयत आती है तो सजदा ही नहीं करते। सजदे की आयत पर सजदा करना वाजिब है, ना करने पर गुनाह होगा। इसलिए हाँ, हम डायरेक्ट सुने तो सजदा करना वाजिब है। टेपरी कार्ड में सुन रहे हैं, मोबाइल में सुन रहे हैं या रेडियो में सुन रहे हैं तो सजदा वाजिब नहीं होगा। इसी तरीके से अगर कोई प्रोग्राम लाइव चल रहा है, जैसे अब हो रहा है, जगह जगह लाइव होता है, तो लाइव प्रोग्राम में चूंकि वो उसी वक्त चल रहा होता है तो हम गोया ये डायरेक्ट सुन रहे हैं। जैसे अब मैं यहाँ पर बैठकर कुरान की आयत पढ़ूं, उसमें सजदे की आयत आ जाए, बाहर कोई आदमी जो मुझे नहीं देख रहा है, मेरी आवाज उस तक पहुंच रही है, उस पर भी सजदा करना वाजिब है। तो बिल्कुल लाइव प्रोग्राम चाहे दुनिया के किसी कोने में ही क्यों ना हो, लाइव प्रोग्राम चल रहा है उसमें सजदे की आयत हम सुन ले तो सजदे की आयत पर सजदाए तिलावत करना वाजिब है। ये मसले सजदे तिलावत के सिलसिले में है जिनको मैंने अर्ज कर दिया। फिर अल्लाह फरमाते हैं वल्लज़ीना कफरू युकज़्ज़िबून, बल्कि ये काफिर उल्टी तकज़ीब करते हैं, झुठलाते हैं। अल्लाह की आयतों को सुनकर अल्लाह की बातों पर यकीन करने के बजाय वो अल्लाह की आयतों को झुठलाते हैं, अल्लाह की आयतों की तकज़ीब करते हैं। वल्लाहु अअलमु बिमा युरून, और अल्लाह को सब खबर है जो कुछ ये लोग अमाले बद का ज़खीरा जमा कर रहे हैं। युरून जमा करने को कहते हैं, अल्लाह को मालूम है कि कौन कौन क्या क्या जमा कर रहा है। जो लोग नमाज पढ़ रहे हैं, कुरान की तिलावत कर रहे हैं, जिक्र व अज़कार कर रहे हैं और अल्लाह को खुश करने वाले अमल कर रहे हैं, तो वो नेक अमल अपने लिए जमा कर रहे हैं अल्लाह की बारगाह में। और जो लोग बुरे अमल कर रहे हैं, नमाजें छोड़कर अल्लाह को नाराज करके हरामकारियों में, अय्याशियों में अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं, वो भी अपने लिए बुरे अमल जमा कर रहे हैं। अल्लाह हर अच्छे अमल को, हर बुरे अमल को, जो कुछ भी लोग जमा कर रहे हैं सबको जानते हैं। अल्लाह की जानकारी से, अल्लाह के इल्म से कोई चीज हटी और छुपी हुई नहीं है। फबशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, जो काफिर बुरे अमल जमा कर रहे हैं अल्लाह को जानते हैं। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमा रहे हैं कि इन अमाल कुफ्र की वजह से आप उनको एक दर्दनाक अज़ाब की खबर सुना दीजिए। जब वो बुरे अमाल में लगे हुए हैं, अल्लाह का खौफ उनके दिलों में नहीं है, गफलत और लापरवाही की जिंदगी गुजार रहे हैं, तो आप उनको सुना दीजिए कि दुनिया की जिंदगी में आदमी ये सोचता है कि चार दिन की जिंदगी है, मजे कर लो, ऐश कर लो, फिर मर जाओगे, मिट्टी में मिल जाओगे, फिर मौका नहीं मिलेगा। ये तो काफिरों का अकीदा है। वो कहते हैं कि हम मर जाएंगे, मिट्टी में मिल जाएंगे, हमारी हिस्ट्री खत्म हो जाएगी, हमारी जिंदगी यहीं तक है। लेकिन ईमान वालों का अकीदा क्या है? वो समझते हैं कि हमको एक मुख्तसर से जिंदगी गुजारने के लिए यहाँ भेजा गया है, चार दिन की जिंदगी यहाँ की है, हमेशा हमेश की जिंदगी वहां गुजारना है। तो हमको अपनी हमेशा की जिंदगी के लिए अपनी जो मुख्तसर जिंदगी है उस जिंदगी में ही कोशिश करना है, और दुनिया की जिंदगी से ज्यादा आखिरत की फिक्र में लगना है। अल्लाह फरमा रहे हैं कि अगर ये गफलत में अपने बुरे अमाल में लगकर बुरे अमाल को जमा करने में लगे हुए हैं, तो उनको सुना दीजिए कि एक वक्त ऐसा आएगा कियामत बरपा होगी और आखिरत का मंजर तुम्हारी आंखों के सामने होगा, वहां पर तुमको जहन्नम में डाला जाएगा और जहन्नम में तुमको दर्दनाक खतरनाक सजाओं का सामना करना पड़ेगा। इल्लल लदीना आमनू व अमिलुस सालिहाति लहुम अजरुन गैरु ममनून। फिर अल्लाह फरमाते हैं कि ये तो हमने काफिरों को दर्दनाक अज़ाब की खुशखबरी सुनाई है, काफिर खुशी से बुरे आमाल में लगे।
Amin. Wa'alaikumsalam.